ये कहते कहते चल बसे। पिता ने अपने जीवन में एक ही कार्य किया, इनका यज्ञोपवीत संस्कार कराया, केवल जनेऊ धारण करवाया। बहुत इच्छा थी कि मेरा बेटा पढ़ लिख करके आगे बढ़े, लेकिन भरत जी नहीं कर पाए, जड़ भरत नहीं कर पाए। एक दिन पिता जब दिवंगत हो गए तो भाइयों ने कहा कि भैया अब आप जाकर के खेत की रखवाली करना, खेत में कोई फसल को चुरा ना ले, इसको आप देखना। और जब समय आया खेत में बोने के लिए, अन्न बोने का समय आया, तो इनको भेजा गया कि भैया खेत में जाकर के तुम देखना, मेड़ को बांधना है। तो जाकर के खेत में देखा इन्होंने कि छोटा छोटा मेड़ बना हुआ है, तो उस मेड़ को इन्होंने तोड़ करके समतल कर दिया। भाइयों ने खेत में जाकर के देखा तो बहुत डांटा, हमने तुमसे कहा था मेड़ बनाने के लिए और तुमने सारे मेड़ को तोड़ दिया, अब पता नहीं कि कौन सा खेत किसका है। बहुत डांटा, वहाँ पे कुछ नहीं कहा उन्होंने, वहाँ से चलने लगे। आत्मा राम है, पूर्व जन्म की स्मृति अभी भी बनी हुई है। मुंह को बंद होकर के किसी से कोई वार्तालाप नहीं, किसी से कुछ कहना नहीं, जो जो कहते उसी कार्य को कर देते हैं। और इस तरह से इनका जीवन चल रहा था। भाइयों ने देखा कि ये पढ़ा लिखा नहीं है, ये कुछ जानता नहीं है, कुछ समझता नहीं है, तो इनका नाम उन्होंने जड़ भरत रख दिया, जड़ भरत रख दिया। एक दिन कुछ दस्यु सरदारों ने ये रचा कि हम भगवती को बलि प्रदान करेंगे, भद्रकाली को बलि देंगे। तो जिस व्यक्ति को पकड़ा था इन्होंने, सरदारों ने बलि के लिए, वो बलि का जो बकरा बना था वो समय पाकर के भाग गया। सरदारों ने कहा कि अब वो जो भाग गया है उसको पकड़ करके हम कैसे लाएं। तो उनके मुखिया सरदार ने कहा जाओ किसी की खोज करो, किसी को पकड़ करके लाओ। तो रात के समय में जड़ भरत खेत के मेड़ में बैठे हुए थे। जड़ भरत का शरीर हट्टा कट्टा है और इनको देख करके सरदार के पास ले गए और कहा कि इसको हम पकड़ करके लाए हैं। स्नान कराया गया, सुंदर तिलक कराया गया। तो ब्राह्मण थे और ब्राह्मण के अंदर वो ताकत है, जैसे स्नान करा करके तिलक लगाए वो शरीर चमकने लगा, दमकने लगा। और तब सरदार के मुखिया ने कहा कि इसको यूप में बांधो, इसकी बलि हम भगवती को देंगे। और जैसे तलवार लेकर के वो बधिक वहां पे खड़ा हुआ तो जड़ भरत जी ने केवल एक ही शब्द कहा कि माँ अब तो आप ही मेरी रक्षा करोगी। और भगवती काली की मूर्ति वहां पे स्थापित थी, उस मूर्ति को फाड़ कर करके भगवती भद्रकाली